मेरे गले में खांसी हो गई है। हाँ तो खांसी गले में ही होती है, घुटने में नहीं होती। थोड़ा मेरे गले के लिए कुछ बना दोगी? लो अभी लो। लो तुम्हारे गले के लिए काढ़ा। थैंक यू। थैंक यू से काम नहीं चलेगा। तो बताओ ना क्या करूं? मैंने तुम्हारे गले के लिए काढ़ा बनाया, तुम मेरे गले के लिए कुछ बनवा दो।